हेलो गाइस, आज हमारे पास सिटी 100 गाड़ी आई है। इस गाड़ी में हम टोटली जर्नल काम कर रहे हैं। बिल्कुल खत्म कंडीशन में गाड़ी है। कैमरा वैन थोड़ी सी गाड़ी दिखाओ आप। पूरी खत्म गाड़ी है और इस गाड़ी में हम जर्नली काम कर रहे हैं। थोड़ा सा उधर घूम के आओ, उधर गाड़ी को दिखाते हुए आओ। तो इस गाड़ी में हम केबल, ब्रेक शूज, कपलिंग रबड़, हब सेंटर वगैरह टोटल चीज़ें डाल रहे हैं। क्लच प्लेट, पिकअप मेकअप कुछ भी नहीं था। और गाड़ी मैं बताऊँ भाई बिल्कुल लोड नहीं ले रही थी। तो जिस किसी को भी अपनी टंडीरा फंडीरा गाड़ी में काम करवाना है, विजिट कर दांगी ऑटो पार्ट्स और फॉलो करो दांगी ऑटो पार्ट्स के अकाउंट को। धन्यवाद।